ताउक्ते तूफान ने देश के कई राज्यों में जबरदस्त तबाही मचाई। इस चक्रवाती तूफान के बाद जल्द बे ऑफ बंगाल में एक और चक्रवाती तूफान तैयार हो रहा है। मौसम विज्ञान विभाग रांची ने कहा कि चक्रवात ताउक्ते के बाद एक और चक्रवात तूफान यास के 26 मई को बंगाल और उड़ीसा के तट से टकराने की संभावना है। आईएमड के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अगर यह तूफान मजबूत हुआ तो ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में 25 मई की शाम से अधिकतर जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। यास का नाम ओमान देश ने रखा है। फिलहाल तूफान के तैयार होने तक मौसम विभाग और जानकारी मुहैया कराएगा। और ईस्ट सेंट्रल बे ऑफ बंगाल में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनने वाला है, लो प्रेशर एरिया बनने वाला है और इसके साइक्लोन बनने की संभावना भी है। और ये जो अगला साइक्लोन बनेगा बंगाल की खाड़ी में, उसका नाम यास होगा और ये नाम ओमान ने दिया है। इस नाम का अर्थ होता है निराशा, डिसअपॉइंटमेंट। और 22 तारीख को एक लो प्रेशर सिस्टम बन रहा है और इसके 72 घंटे में इसको साइक्लोन बनने की भी संभावना है। और जैसे जैसे इसकी मूवमेंट होगी वो मौसम विभाग आपको जानकारी देता रहेगा कि आगे में इसके कहाँ पे मूवमेंट है, क्योंकि अभी जो आकलन किया जा रहा है उसके हिसाब से उड़ीसा और बंगाल के तटीय क्षेत्रों में तक इसके पहुंचने की संभावना है। और बाकी आकलन धीरे धीरे जैसे दिन नज़दीक आएंगे और मॉडल से और अपने जो भी हम लोग की तकनीक है उससे जो देखा जाएगा उससे फिर आपको बताया जाएगा।